तो भाई एक बार भाई से मिल लो। राम राम भाई। भाई देखो भाई, काम करने लग रहा है, स्टार्टिंग करने लग रहा है, तो आपके हाथ में रहा भाई आदमी चढ़ाना और नीचे उतारना। तो मैं तो ये कह रहा हूँ, अगर भाई मेहनत करना चाह रहे हैं यार, इसका दिल है कि भाई मैंने यूट्यूब पर काम करना है, तो सपोर्ट कर दो भाई, कुछ ना हो। अगर कंटेंट देखो अपना अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लो भाई, इसमें कोई दिक्कत ही ना है। आगे आगे अपने ऐसे रिलेटेड मोटरसाइकिल वीडियो, ड्रैग रेस वगैरह की, या भाई मॉडिफिकेशन और भी बाइक होगी, R15 वर्जन 3 होगी। हाँ तो भाइयों क्या सीन है। सीन कुछ ऐसा है भाई आज का कि आज हम करने वाले पल्सर RS की मॉडिफिकेशन में कैसे क्या क्या करवा सकते हैं और क्या क्या नहीं करवा सकते, कितना खर्चा आता है। तो आज पूरी वीडियो भाई जी के ऊपर होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और उस भाई से भी मिलवाऊंगा जिसकी है ये बाइक। काफ़ी फेमस बंदा है भाई, यूट्यूब पे भाई आजकल काफ़ी छाया रहता है। तो भाई के पास आए थे मिलने, मिलना भी हो गया और एक छोटा सा रिव्यू रिव्यू नहीं भाई, मॉडिफिकेशन वीडियो भी बना ली। तो भाई बाकी एक बार भाई से मिलवा देता हूँ, संजीत भाई से, जिसकी है बाइक है। तो भाई एक बार भाई से मिल लो। राम राम भाई। भाई देखो भाई, काम करने लग रहा है, स्टार्टिंग करने लग रहा है, तो आपके हाथ में रहा भाई आदमी चढ़ाना और नीचे उतारना। तो मैं तो ये कह रहा हूँ, अगर भाई मेहनत करना चाह रहे हैं यार, इसका दिल है कि भाई मैंने यूट्यूब पर काम करना है, तो सपोर्ट कर दो भाई, कुछ ना हो। अगर कंटेंट देखो अपना अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लो भाई, इसमें कोई दिक्कत ही ना है। आगे आगे अपने ऐसे रिलेटेड मोटरसाइकिल वीडियो, ड्रैग रेस वगैरह की, या भाई मॉडिफिकेशन और भी बाइक होगी, R15 वर्जन 3 होगी, जिक्सर होगी, जो भी होगी, भला भला सबकी वीडियो अपने इस चैनल पर देखने मिल जाएगी भाई। तो बस भाई इतना ही राम राम। बाकी। हाँ तो भाइयों आज हम बात करते हैं पल्सर RS मॉडिफिकेशन के बारे में। तो सबसे पहले मैं भाई बता दूं आपको इसमें क्या क्या मॉडिफाइड हो रखा है। सबसे पहले भाई इसमें जो हो रखा है, इसके लाइट्स में चेंजेस देख सकते हैं आप। भाई ने इसमें HID लगवा रखा है और साथ में रिंग लगवा रखी है। और कितने की लगवा रखी है वो मैं भाई से पूछ के बताऊंगा। पहले मैं आपको इसमें चेंजेस बता देता हूँ क्या क्या हो रखे हैं। उसके बाद भाई बात करें इधर सामने फ्रंट में, तो भाई ने लगवा रखा है मोबाइल चार्जर, और इसका भी प्राइस भाई बताएगा। साथ में भाई ने एक पार्किंग इंडिकेटर के लिए स्विच लगवा रखा है। ठीक है, बाकी तो कुछ है नहीं, नॉर्मल ही है बाकी सब। उसके बाद भाई बात करें साइड पोर्शन में, तो भाई ने साइड में भी कुछ चेंजेस नहीं करवा रखे, बस चारों साइड टेपिंग करवा रखी है नियॉन कलर से, काफ़ी बढ़िया लग रहा है जो कि। और पीछे बात करें तो भाई ने पीछे से टेल लाइट हटवा के चेंज करके ये लगवा रखी है। तो इसके बारे में भी भाई से बात करेंगे, कैसे कहाँ से लगवाया था और कितने का पड़ा था। उसके बाद बात करें भाई साइलेंसर की, तो भाई ने स्टॉक साइलेंसर को हटवा के ये वाला साइलेंसर लगवा रखा, और इस पे कोई ब्रांडिंग नहीं है, तो ये भी नहीं पता चल सकता कि कौन सी कंपनी का है। तो भाई बता पाएगा क्या है नहीं है। उसके बाद भाई मैं आपको बता दूं, इधर साइड में भाई ने बहुत बढ़िया एक लिखवा रखा, माई पिटबुल टोल्ड मी टू। आगे नहीं पढ़ूंगा भाई खुद पढ़ लियो। और एक भाई ने यहाँ लिखवा रखा है, बजाज मोटोरॉड मोटर स्पोर्ट। बाकी भाई ये पल्सर RS 2016 2015 का मॉडल है, और इसमें भाई ABS के साथ है। तो भाई बाकी अब मैं भाई से मिलवा देता हूँ। ओवरऑल तो मेरे को यही चेंजेस लगे, कुछ ज़्यादा लगे नहीं। बाकी टेपिंग करवा रखी है भाई ने, तो भाई से बात करते हैं सबसे पहले। तो भाई आ जाओ, राम राम मिलो भाई, भाई। सारे भैया ने भाई। पहले तो सबसे पहले भाई बात आप बताओ, ये इसके HID और इसके रिंग के बारे में कितने का पड़ा था, कहाँ भाई से। इसमें कंपनी फिटेड पीली लाइट आ गए हैं, इसकी अपनी RS में आपने दे रहा होगा, जी वो जो जी। मैंने कमी पसंद थी। तो मैंने इसमें 2 HID के लगवा के पूरा सेट, जो मेरे लगे थे 4-4.5 हजार रुपये के कंप्लीट, और उसमें मैंने मिली थी 1 साल की वारंटी। ठीक और है। भाई कहाँ से लगवाया था ये आपने ये। आपने मैंने करोल बाग तक करवा रखा, सारा काम जो भी करवा रखा, सारा करोल बाग तो हो रहा है भाई इसमें। ठीक है, टेपिंग भी आपने वहीं से करवाई। सब कुछ करोल बाग तो हो रहा है भाई। ठीक है भाई। फिर जो आप ये रिंग देख रहे हो, ये है रेड कलर की। ठीक है। ठीक है ये भाई। भी मैंने चेंज करवा रखी है, लेकिन इसमें आप ब्लू व्हाइट जो भी आपकी पसंद है आप उस हिसाब से लगवा सको, लेकिन मैंने इसमें रेड लगवा रखे हैं। ये भी मैं आपने बाद में एक चसा के भी दिखाऊंगा किस तरीके की रिंग है, किस तरीके की HID अपनी काम करे। उसके बाद में आ जाओ भाई, ये जो चार्जर लगवाया था भाई मैंने उस टाइम पे 1200 रुपये का। ठीक है। करोल बाग था, फिट फुट करवा कर लेबर लूबर सारी चीज आ गई थी 1200 रुपये भाई। ठीक है।
उसके बाद में जो ये चारू इंडिकेटर 4x4 वाला यो कुल हो गया था मेरा 300 रुपए का। पहले मैंने चेंजर भी लगवा रखे जिसमें 8-10 तरीके के पॉइंट हो करे थे, लेकिन वो मैंने वो खराब हो गई थी वो उसकी डब्बी, तो मैंने हटवा का सिंपल लगवा रखा 4x4 इंडिकेटर वाला, तो वो अभी लगा 400 रुपए का भाई। ठीक है, ठीक। उसके बाद में अब जो टेल लाइट आप देख रहे हो तो यो भी चेंज है, जो मात्र 400 रुपए की लगी थी, जिसमें आपकी लाइट भी आ गई प्लस जो आपकी नंबर प्लेट लग रही है, इसका जो स्टैंड है वो स्टैंड भी 400 रुपए में आ गया था भाई। ठीक है, उसके बाद में टायर की ओर बता दूं, टायर भी भाई इसका चेंज है। जो टायर है जो लग रहा है इसमें मेटल लेजर का, जो अपनी KTM RC 390 में आवे वो वाला इसमें टायर लग रहा है। पल्सर RS में जो आवा है MRF का टायर आवा और 130 की उसमें चौड़ाई आवे, तो कहीं ना कहीं कॉर्निंग में मैंने थोड़ी सी दिक्कत लगी थी, तो मन थोड़ा सा थोड़ा ज्यादा टायर चौड़ा चाहिए था, तो चाहे बात की बारे में इसमें लगवा के हो, तो कुल मिला के विजिबिलिटी है इसकी ठीक, कुल मिला के कॉर्निंग का भाई। ठीक है, एक बात करें सलेंसर की, तो भाई सलेंसर ही हो इस पर आपने मेरे को नाम वगैरह तो कुछ है नहीं भाई। तो मैंने वो लगवाया था करोल बाग का, उस टाइम पे 5,000 रुपये लगवाया था फिट फुट करवा के सारी चीज। अब यही सिलेंडर हमने पल्सर RS एक और अपना दोस्त ले रहा है उसमें लगवाया था 3,500 रुपये में विद फिटिंग। तो अगर आपने किसी भाई ने इसको यो सिलेंसर लगवाना हो इस तरीके का, वैसे तो ना लगवाओगे तो ज्यादा बढ़िया है क्योंकि चलान बहुत बढ़िया चलान हो रहा है आजकल, लेकिन फिर भी अगर लगवा हो तो आप जो सिलेंसर दिखा दियो आपने 3,500 रुपये का मिल जाएगा। इससे ऊपर रुपया मत दियो, 1 रुपये भाई। ठीक है, 3,500 में आपने दुनिया भर के सिलेंसर जो है मिल जाएंगे। ये बात कर रहे हो टेपिंग की, जो जितनी भी टेपिंग हो रही है भाई जो ग्रीन कलर की, ठीक है, इसमें लगे हैं मेरे 1,200 रुपये, मांगे थे उसने 1,500, लेकिन मैं उसको 1,200 रुपये दिखाया था, 1,200 रुपये में वो मान गया था भाई। ठीक है, और ये छोटे मोटे स्टिक करने की मैं बात ना करता भाई, ये आपके ऊपर है कितने का लगा, 100 रुपये के 200 रुपये के, ये तो नॉर्मल सी चीज है। तो मैं अपने इसकी सिलेंसर की आवाज सुना दूं, रिंग चसा के दिखा दूं, HID दिखा दूं किस तरीके का भाई। ठीक है, बिल्कुल भाई। तो भाई जैसा कि आप सुन पा रहे होंगे, आवाज काफी बढ़िया, मतलब दास्तू अल्टीमेट भाई, अल्टीमेट ऐसी आवाज है कि बस। और बाकी मैं आपको रिंग दिखा देता हूँ और इसके बाद HID भी दिखा देता हूँ भाई। ये है रिंग इसकी रेड कलर की, इसमें कलर भी चेंज होता है, लगवा सकते हो आप। अच्छा अच्छा, मतलब इसमें सिंगल कलर है रेड कलर, ओके भाई। और ये भाई HID ये वाइट कलर की है भाई, ये वाइट कलर की है। तो HID से कुछ फर्क आया लाइट में, मतलब रात को चलाते टाइम? HID का भाई ऐसा है, देखो अपना अपना इसका भाई सुख भी है और इसका दुख भी हुआ है। तो जो HID है वैसे तो देखने में, तो जैसे मान लो आप कोई अदर आदमी देखेगा तो आपने देखेगा अच्छी लगेगा मोटरसाइकिल देखने में। पहली बात तो जो मैंने लगवाई थी विजिबिलिटी कुल मिलाकर बढ़िया, वो क्यों, क्योंकि प्रोजेक्टर दे रखे है, तो विजिबिलिटी वो प्रोजेक्टर अपने हिसाब से फोकस करेगा। अगर आपने कुल मिलाकर कॉन्फिडेंस रहेगा रात में चलाने में, चाहे आप स्टॉक वाली भी चला कर देख लो, चाहे इसमें चला कर देख लो। ठीक है, दुख इसका ये हो भाई, जैसे बारिश वगैरह या टाइम ज्यादा हो जाए तो इसमें ब्लास्टर लगे करे जो पावर दे हैं अपनी HID से, तो वे कई बार खराब हो जाए, कदे उर्ला वाला HID का ब्लास्टर खराब हो जाए, कदे परले वाले का, तो वो दुख है। पर बाकी और तो कुछ है ना, वे ब्लास्टर ही चेंज हुए हैं। बाकी ई तक मेरे में इसमें कोई दिक्कत ना है, एक बार दोनों आगे जो है ब्लास्टर चेंज हुए हैं भाई इसके। अच्छा तो यो है इसका टोटल खेल भाई। तो कुल मिला के भाई कितना टोटल खर्चा कितना लगा है, कितना कुछ? टोटल तो भाई क्या बताऊं मैं, आपको बता दी मैंने भाई, उस टाइम पे 5,000 रुपए का सिलेंसर था, अब उसने हटा दो आप 5 में 3.5 के हिसाब से लगा 3.5 लगा दिया भाई। 3,500 रुपए का सिलेंसर, 1,200 रुपए की टेप, 4700 रुपये हो गए भाई, 1,200 रुपए का चार्जर, 5900 ठीक है, 400 रुपए के जो अपने 4x4 इंडिकेटर है इसका योग भाई, 6300 रुपये हो गए। 4,500 रुपए का पिछला टायर, 10,800 रुपये हो गया भाई। ठीक है, और जो टेल लाइट है वो 400 रुपए की, 11,200 रुपये। 11,200 हो गए। HID की बता दी ना, बता दी ना HID की नहीं बताई भाई। तो HID लगा लो आप 4,500 रुपए की भाई, और 700 से 800 रुपए की लगे थे ये रिंग, तो 12 और 4 16। हाँ, तो भाई कुल मिला के 16,500 रुपये भाई ने खर्च किए हैं, और 16,500 खर्च करने के बाद बाइक अगर ऐसी दिखे तो भाई मेरे हिसाब से तो बुरी नहीं है, बहुत बढ़िया है, एक नंबर की लग रही है भाई। रोड पे निकलोगे इसको लेके तो भाई 4 बंदे देखेंगे और पुलिस वाले देखेंगे तो कुछ कहेंगे भी तो उनसे बच के रहिए भाई। बाकी भाई ओवरऑल बाइक बहुत बढ़िया लग रही है। बाकी भाई वीडियो को लाइक जरूर कर दियो अच्छी लगे तो, और ना लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हो, और शेयर जरूर करियो भाई।